السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل صدر احترام صدر اجلاس حضرات علماء کرام مشائخ عظام میرے دینی اور اسلامی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں 15 روزہ اجلاس سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی الحمدللہ 11ویں نشست ہے جس میں ہم اور آپ شریک ہیں. آج کا موضوع یقیناً آپ کے علم میں ہوگا، یعنی آداب زندگی. میں پوری کوشش کروں گا کہ اس اہم موضوع کے تناظر میں کچھ اہم اور ضروری باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں. آپ میرے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ تمام حضرات کے لیے دعا گو ہوں. میرا رب آپ تمام حضرات کو حق ہمیشہ سننے کی توفیق عطا فرمائے. اور ظاہر ہے کہ جب تک کسی بات پر عمل نہ کیا جائے تو کما حق کہو اس کا فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا. ایک علم ہے اور ایک عمل. عمل کی بنیاد علم ہے. آپ نے علم حاصل کیا تو وہ ضائع نہیں جائے گا، علم حاصل کرنے کا ثواب ضرور ملے گا. اس پہ عمل کریں گے اللہ تعالیٰ مزید ثواب عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج کا موضوع اپنے دامن میں بے پناہ وسعتیں رکھتا ہے. اس موضوع کے دامن میں بے پناہ گہرائیاں اور گہرائیاں ہیں. آداب زندگی، زندگی گزارنے کے آداب. اللہ نے ہمیں اور آپ کو دنیا میں بھیجا ہے زندگی گزارنے کے لیے. اگر اس کے کچھ اصول اور آداب قوانین معلوم نہ ہوں تو پھر انسان میں اور جانوروں میں فرق کیا رہ جائے گا؟ انسان اس کو نہیں کہتے جو کھانا کھائے. کھانا تو اور جانور بھی کھاتے ہیں. انسان اس کو نہیں کہتے کہ جو آنکھوں سے دیکھے. انسان سے زیادہ تیز نظر کبوتر کی ہوتی ہے، فضا میں پرواز کرتا ہے. زمین میں کہیں رائی کا دانہ پڑا ہوتا ہے، کتنی بلندیوں سے اس کو دیکھ کر وہ نیچے آ جاتا ہے. تو پھر تو کبوتر افضل ہونا چاہیے.
इंसान उसको नहीं कहते कि जो कानों से सुन ले, ये कुव्वत तो और मखलूक के पास भी मौजूद है। इंसान उसको नहीं कहते कि जो नाक से सूंघ ले, फिर तो चूंटी ज्यादा अफजल होनी चाहिए। आपने कहीं छुपाकर चीनी रखी, छोटी सी चूंटी को हमारे अल्लाह ने किस कदर सूंघने की जबरदस्त कुव्वत अता की है, वो चूंटी उस चीनी को सूंघ कर वहीं पहुंच जाती है। इंसान उसको नहीं कहते कि ये दौड़ना और भागना जानता हो, क्योंकि इंसान से तेज रफ्तारी के साथ दौड़ने वाले जानवर मौजूद हैं। इंसान की खूबी तो कुछ और ही है, वो खूबी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई नहीं बता सकता। इंसानों ने बड़ी कोशिश की कि वो इंसान का हकीकी मफहूम जाने, इंसान कहते किसको है। अलग अलग तारीफें की गई, लेकिन इंसानों ने इंसान के बारे में जो कुछ कहा वो इंसान की अजीम शख्सियत पर मुंतबित नहीं हो सका। एक तारुफ अल्लाह ने कराया, कौन हैं आप, अपने मकाम को समझें। और जब तक कोई इंसान अपने मकाम को नहीं जानता तब तक वो उसके हुकूक भी अदा नहीं कर सकता। कौन हैं आप, आज के दौर के लोगों से अगर आप मालूम करें कि इंसान किसे कहते हैं, असर हाजिर में इसका जवाब नोट कमाने की मशीन, बस यही एक जहन है। ये इंसान का तारुफ असर हाजिर में फैल चुका है लोगों के जहनों में, किसे कहते हैं इंसान, नोट कमाने की मशीन। सुबह से शाम तक नोटों के कमाने में लगे हुए हैं। न मर्दों को अपने वकार का ख्याल रहा, न ख्वातीन को अपने इज्जत और आबरू का एहसास रहा, बस नोट आने चाहिए। कुरान ने इंसान का जो तारुफ कराया वो इतना जामे तरीन है कि उससे बेहतर तारुफ इंसान का हो ही नहीं सकता। कुरान ने इंसान का तारुफ कराया कि इस धरती पर तुम अल्लाह के खलीफा हो। आप बताएं इससे बेहतर तारुफ कौन करा सकता है। कोई अंजुमन, कोई सोसाइटी, कोई इल्मी तहकीकी इदारा, दुनिया का कोई बहुत बड़ा रिसर्च का इदारा, उसे क्या पता कि इंसान किसे कहते हैं। कुरान ने, अल्लाह ने इंसानों का ये तारुफ कराया कि तुम जमीन पर अल्लाह के खलीफा हो। खलीफा, खलीफा तो आप जानते ही हैं, वो असल का नुमाइंदा होता है, वो किसी के मातहत होता है, उसको जैसी जिम्मेदारियां दी जाती हैं उसके मुताबिक वो कामों को अंजाम देता है। हमारे और आपके इस तारुफ पर फरिश्तों को भी एतराज हो गया था। वो इज قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة, वो मौका याद करने के काबिल है जब आपके रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं जमीन पर खलीफा बनाने वाला हूं। अभी आदम का वजूद नहीं था अलैहिस्सलाम, अभी नस्ले इंसानी का फरोग ही नहीं हुआ था। अल्लाह ने फरिश्तों के सामने हजरत इंसान का जो तारुफ कराया, हजरत इंसान को पैदा करने से पहले फरिश्तों के सामने अल्लाह ने अपना ख्याल जाहिर किया, मैं रूए जमीन पर एक खलीफा बनाऊंगा, खलीफा। फरिश्तों ने जो कुछ कहा हमारे रब ने उसका जो जवाब दिया वो कुरान में तफसीर के साथ मौजूद है। ये है आप इस धरती पर अल्लाह के खलीफा, आप हैं इस जमीन पर अल्लाह के नाइब। आजाद नहीं है,
जो चाहे करे, जो जी में आए वो बोलना शुरू कर दे, जिंदगी चाहे जैसे बसर करें, ये तो जानवरों का काम है। जंगल में कोई कानून नहीं होता, जंगल में कोई अदालत नहीं होती, जंगल में किसी को ना आप जालिम कह सकते हैं ना मजलूम, उनके लिए कोई कायदा कानून नहीं। जिन लोगों को कवायद का और कानून का पाबंद बनाया गया वो हजरत इंसान है। अल्लाह ने इनको इस रोए जमीन पर अपना खलीफा और नाइब मुतय्यन किया है, तो कानून भी इन्हीं के लिए होगा। अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कयामत तक आने वाले तमाम इंसानों के वास्ते बेहतरीन, खूबसूरत और बेपनाह हसीन जिंदगी गुजारने के ऐसे जामे तरीन उसूल अदा किए हैं, कायनात इंसानी का कोई भी फर्द अगर उन आदाब जिंदगी को अपना ले, सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन सुन्नतों को अपनी जिंदगी में अमली तौर पर बर्पा कर ले, तो उससे बेहतर, उससे पुरसकून, उससे ज्यादा हसीन जिंदगी किसी की नहीं हो सकती। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले भी अल्लाह ने किसी दौर के इंसानों को अपनी इस रहबरी और रहनुमाई से महरूम नहीं रखा। सैयदना आदम अलैहि सलाम से लेकर सैयदना ईसा अलैहि सलाम तक अल्लाह के बेशुमार नबियों ने, रसूलों ने इस धरती पर मौजूद इंसानों को जिंदगी का तरीका और जिंदगी का सलीका और जिंदगी गुजारने के आदाब बताए और सिखाए। आखिर में अल्लाह ताला ने नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया और तारीख के उस किनारे पर अल्लाह ने अपने आखिरी नबी को भेजा जब पूरी दुनिया सिमट कर एक छोटे से घरौंदे में तब्दील होने वाली थी। तारीख के उस किनारे पर अल्लाह ने अपने आखिरी नबी को भेजा जब जबानों का इख्तिलाफ कोई माना नहीं रखेगा, जब इंसानी आबादी की वसअतें कोई पैगाम सुनने सुनाने के लिए रुकावट नहीं बनेगी, जब पूरी दुनिया सिमट कर एक छोटे से सहन में तब्दील होने वाली थी, उस तारीख के आखिरी किनारे पर अल्लाह ने अपने नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया। अलग अलग खित्तों में, अलग अलग इलाकों में, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में अब अलग अलग नबियों के भेजने की कोई जरूरत बाकी नहीं रही। आपको अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा, आपके पैगाम को दुनिया के हर हिस्से में पहुंचाने के लिए खुद अपने नबी के जरिया ये पेशीन गोई करा दी मेरे मुस्तफा, आप इनको ये बता दीजिए मैं वो दीन लेकर के आया हूं जो दीन हर कच्चे और पक्के घर में दाखिल होकर रहेगा, कोई रुकावट नहीं, सब कहीं जाएगा, दुनिया के हर खित्ते में आपका दीन पहुंचेगा, सब कहीं अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह की सदाएं लगेगी, वरफाना लक ज़िक्रक की शान इम्तियादी के साथ अल्लाह ने अपने आखिरी नबी को मबूस फरमाया। आप तशरीफ लाए, अल्लाह ने आपके पैगाम को कायनात के हर हिस्से में पहुंचाने के लिए कायनात इंसानी के तमाम अफराद तक आपका पैगाम आम करने के लिए ऐसे असबाब वसाइल पैदा कर दिए जिसका तसव्वुर भी पहले नहीं किया जा सकता था। फिर अल्लाह ने अपने रसूल की एक शान बहुत वाज़ेह लफ्जों में हमें और आपको बताई, उसके अव्वलीन मुख
मुखातबीन तो वो हैं जिनके दरमियान कुरान नाजिल हुआ, सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाईन, और सहाबे इकराम के तवस्सुत से कयामत के बरपा होने तक जो आखिरी इंसान पैदा होगा वहां तक के तमाम इंसान इसके मुखातब हैं। لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी में बेहतरीन नमूने अमल मौजूद है। ये इंसान की एक फितरत है कि वो दुनिया में किसी न किसी शख्सियत से जरूर मुतअस्सिर होता है। ये मुमकिन नहीं कि इंसान होश व हवास के आलम में हो, बाशऊर समझदार हो, और फिर वो इस दुनिया में किसी शख्सियत से मुतअस्सिर ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। लाजिम है अल्लाह ने ये सिफत इंसान की फितरत में वदियत की है, किसी को देखेगा, किसी के बारे में कुछ सुनेगा, किसी के कुछ कारनामों का मुशाहिदा करेगा, उस पर फिदा हो जाएगा। किसी की शख्सियत देखी बड़ी हसीन और जमील, उसकी बॉडी बेपनाह मोतदिल, बस उसी को पर फिदा हो गया। किसी को देखा कि उसकी आवाज बड़ी सुरीली है, वो उसके ऊपर फिदा हो गया। किसी को देखा कि वो ऐसे कारनामे अंजाम देता है जो आम तौर पे इंसानों की सलाहियतों से ऊपर के होते हैं, तो आदमी उसको अपनी जिंदगी का आइडियल बना लेता है। ये इंसान की मजबूरी है कि वो इस दुनिया में किसी न किसी शख्सियत को सुनकर, देखकर, उसके बारे में कुछ पढ़कर मुतअस्सिर जरूर होता है, और जिससे वो मुतअस्सिर हो जाए फिर वो उसको अपने लिए आइडियल जरूर बनाता है। कोशिश करता है अपने उठने बैठने में, चलने फिरने में, वजा कता में, वो अपने आप को उसी सांचे में डालने की कोशिश करता है जिसको जो पसंद आ जाए। हर इंसान किसी न किसी को अपनी जिंदगी का आइडियल जरूर बनाता है। किसी की कोई बात पसंद आ जाती है, वो उसकी बात को मिशाले राह और मीनारे नूर बनाकर जिंदगी गुजारता है। अल्लामा आमिर उस्मानी बड़े मशहूर आलिम और शायर गुजरे हैं, उनकी गजल का एक शेर है जिसको मैंने अपनी जिंदगी में अमली नुक्ते नजर से उसको आइडियल बनाया। आमिर उस्मानी साहब कहते हैं कि कारजारे हस्ती में इज्जत और जाह की दौलत, कारजारे हस्ती में इज्जत और जाह की दौलत भीख में नहीं मिलती, आदमी कमाता है। अच्छी बात कही उन्होंने, आदमी को इस राह पर चलने में कोई कबाहत नहीं होनी चाहिए। एक साहब ने और एक मजमून, बहुत हौसला अफजा मजमून इस तरह मौजू किया कि ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी, ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हौसलों से उड़ते हैं। जज्बात अगर आदमी में है वो तरक्की करता चला जाएगा, वो मुड़कर नहीं देखते, वो अपने दुश्मनों का कभी शिकवा नहीं करते। उनका तसव्वुर ये होता है कि अपने दुश्मनों का शिकवा करने में जितना टाइम बर्बाद होगा उतने टाइम में मैं कोई मुसबत काम करके बहुत आगे निकल सकता हूं। ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हौसलों से उड़ते हैं। लोग हमारे परों को काटना चाहें तो काट दें, हौसले तो खत्म नहीं कर सकते। एक मिसाल दी मैंने, दुनिया में हर इंसान किसी की बात से मुतअस्सिर होता है, किसी के काम से मुतअस्सिर होता है, किसी के हुस्ने अखलाक से मुतअस्सिर होता है, किसी के वजूद से मुतअस्सिर होता है, और ये इंसान जिससे मुतअस्सिर हो जाए ये उसको अपना आइडियल बना ही लेता है। अल्लाह ने जिस अजीम शख्सियत को
कायनात इंसानी के तमाम अफराद के लिए नमूना और आइडियल बनाया है, जिनके बारे में कुरान का अल्लाह का ये जामे ऐलान है कि लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम सब के लिए सब हैं इसमें, खासतौर पर अहले ईमान, तुम सब के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी में बेहतरीन नमूने अमल मौजूद है। उतना बेहतरीन नमूना दुनिया की किसी शख्सियत में आपको नहीं मिल सकता। जिसके लिए अल्लाह का ये ऐलान हो तो अल्लाह ने वो नमूना कितना अच्छा, कितना उम्दा और कितना बेमिसाल बनाया होगा। अल्लाह अगर उनके हुस्न और जमाल की बात की जाए तो अल्लाह ने ऐसा हसीन शख्स इस धरती पर न पहले भेजा न बाद। पलगल ओला भी कमाली कशफत दुजा भी जमाली हसुनत जमे ओ खिसाली सल्लो अलैहि व आलिही। अल्लाह ने इतनी जामे तरीन शख्सियत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आता है हसन व जमाल। अगर कोई आदमी किसी के हुस्न व जमाल से मुतासिर होकर उसको अपना आइडियल बनाता है तो सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी को हुस्न व जमाल मिला ही नहीं, उनको अपनी जिंदगी का आइडियल बनाओ। कोई आदमी किसी की सच्चाई से मुतासिर हो जाता है, मजहब का इख्तिलाफ है, उसे मालूम है कि वो उसका मजहब दूसरा है मेरा दूसरा, लेकिन मजहब के इख्तिलाफ के बावजूद वो उसकी सच्चाई से मुतासिर हो जाता है और इतना मुतासिर होता है कि अपनों में परायों में हर जगह उसकी उन खूबियों का वो तज़किरा करता है कि ठीक है मजहब का इख्तिलाफ अपनी जगह पर, लेकिन उनकी सच्चाई, उनकी अमानतदारी, उनकी हक गोई, ये उनकी एक खसूसी सिफत है और मैं उससे बहुत ज्यादा मुतासिर हूं। अगर किसी को सच्चाई से, अमानतदारी से मुतासिर होना आता है तो फिर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर इस धरती पर कौन शख्सियत हो सकती है। उनके दुश्मनों ने उनकी अमानतदारी का एतराफ किया, उनके मुखालिफिन ने उनकी सच्चाई का भरपूर इजहार किया। गरज यह कि कुरान ने जिस अजीम शख्सियत को कायनात इंसानी के तमाम अफराद के लिए एक नमूना बेहतरीन आइडियल बनाया है वो अब्दुल्ला के दुर्र यतीम और आमिना के लख्त जिगर और अब्दुल मुत्तलिब के पोते और अबू तालिब के भतीजे और अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपने इंसानों को जिंदगी गुजारने का तरीका और सलीका इतना साफ और शफाफ अता किया है कि जो इंसान उसको अपना लेगा दोनों जहान में कामयाबी और कामरानी उसके कदम जरूर चूमे। तो जिंदगी के उसूल आपने अता किए। हम अपने गुफ्तगू का आगाज आदाब जिंदगी के उन्वान से तहारत का तस्किरा छेड़कर करना चाहते हैं। तहारत, पाकीजगी, जिस नबी के हम और आप नाम लेवा हैं उन्होंने हमें जिंदगी गुजारने के सिलसिले में तहारत के हवाले से क्या क्या हिदायतें दी हैं इसका जानना समझना बहुत जरूरी है। वजह, अगर इस चैप्टर को नहीं समझा सब कुछ हो सकते हैं अल्लाह के महबूब नहीं बन सकते। इन्ना अल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन। जो लोग बहुत ज्यादा पाक साफ रहने वाले हैं अल्लाह उन्हीं से मोहब्बत करता है। तो हम में कौन ऐसा है जिसकी ये तमन्ना ना हो, जिसकी ये ख्वाहिश ना हो कि मैं अल्लाह का महबूब बंदा बन जाऊं। मेरी भी तमन्ना है और आपकी भी। अगर ये तमन्ना हमारे दिलों की गहराइयों में करवटें ले रही हैं तो आइए हम और आप
सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस 11वें इजलास में आदाब जिंदगी का मौजू सुनते हुए ये तहैया करें और इरादा करें कि इंशाअल्लाह हम तहारत के सिलसिले में बहुत हसास बनकर जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाह। नबी अलैहिस्सलाम ने तहारत के बारे में हमें और आपको जो हिदायत दी हैं, अगर उन हिदायत को हम और आप अपना लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के महबूब और मकबूल बंदों में दाखिल और शामिल हो जाएंगे। अपने वजूद पर निगाह दौड़ाइए, दो चीजों का मजमुआ हमारा और आपका वजूद है, दो चीजों का, एक जिस्म है और रूह, ये दो चीजों का मजमुआ है। रूह थी, जिस्म नहीं था, हम और आप नहीं थे। रूह निकलेगी, जिस्म रहेगा, लोग पूछेंगे किसकी मिट्टी जा रही है, क्या पूछेंगे किसकी मिट्टी जा रही है। ये नहीं कहा जाएगा कि फुला साहब जा रहे हैं, किसकी मिट्टी हो गई, ये मिट्टी किसकी रखी है, अभी किसको हम एक नाम से याद करते थे, अब्दुल्ला अब्दुल रहमान के नाम से जानते और पहचानते थे। मिसाल दे रहा हूं, रूह क्या निकली, वो अब्दुल्ला नहीं रहे, वो मिट्टी है और मिट्टी का ढेर है। और पूछ भी लेते हैं मिट्टी कब रखोगे, रूह क्या निकली, आंखों की कुव्वते बिनाई खत्म हो गई, रूह क्या निकली, कानों के पर्दे तो मौजूद हैं मगर कुव्वते समाज खत्म हो गई, पूरी बॉडी मौजूद है, रूह निकली और जबान से कुव्वते गोयाई बिल्कुल मफकूद हो गई, पूरी बॉडी मौजूद है, रूह निकली तो पहलू में धड़कता हुआ दिल हमेशा के लिए खामोशी की नजर हो गया। रूह क्या निकली, इंसान की रगों में दौड़ता हुआ लाल खून पानी में तब्दील हो गया। हमने और आपने कहा कि ये इंसान मर गया, मेडिकल साइंस का कहना है कि मरा तो एक है और उसके बदन में अरबों खरबों नए कीटाणु जिंदा हो गए, उतने कीटाणु पहले नहीं थे जितने अब हो गए, अगर उसकी तदफीन न की जाए तो उसका पूरा वजूद कीड़ों में तब्दील हो जाएगा और ये सर की आंखें उसको देख रही होंगी, कहने को तो एक इंसान मरा है लेकिन उसके नतीजे में उसके बदन में कितनी और जिंदगियां पैदा कर दी हैं हमारे अल्लाह ने, ये उसकी कुदरत का करिश्मा है। दो चीजों का मजमुआ है हमारा और आपका वजूद, रूह जिस्म, आत्मा बॉडी। आपने एक बड़ी मशहूर हदीस सुनी होगी, हो सकता है कि आपने इससे पहले इसका मजमून समझा हो, अच्छी बात है, लेकिन अगर आपने उस हदीस का मजमून इससे पहले नहीं समझा तो इंशाअल्लाह आज की इस मजलिस में वो हदीस बहुत आसानी के साथ आप समझ लेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी, आपका फरमाने आलीशान, आपने उलमा से बारह सुना होगा, पाकी आधा ईमान है, तहारत आधा ईमान है, अत्तहूर शतरुल ईमान, तहारत पाकी आधा ईमान है, बारह सुना होगा आपने इसको। फिर आधा ईमान और क्या है, अत्तहारा इसका ताल्लुक बॉडी से है, इसका ताल्लुक जिस्म से है, तहारत का ताल्लुक। रूह गंदी हो, जिस्म साफ हो, क्या उसका ईमान मुकम्मल हो सकता है, नहीं। कुफ्र और शिर्क से अपनी रूह को पाक बना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया, इस कलिमे की बरकत से रूह पाक हो गई, आत्मा बिल्कुल पाक हो गई,
कुफ्र और शिर्क की गंदगी से हमारी और आपकी रूहें अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ने के नतीजे में पाक हो गई। हमारा वजूद दो चीजों का मजमुआ है, रूह और जिस्म। उस ईमान ने आधे हिस्से को पाक कर दिया है, उस कलिमे ने आपकी रूह को पाकीजा बना दिया है। अब जरा जिस्मानी तहारत भी हासिल कर लो, ये जिस्मानी तहारत आधा ईमान है और वो कलिमा रूह का आधा ईमान, यानी कामिल और मुकम्मल मोमिन आप बन जाएंगे इंशाल्लाह। रूह की तहारत हो चुकी है कलिमे तय्यिबा के पढ़ने से, और ये आधी गंदगी बाकी बची है। जिस्म की तहारत अख्तियार कर लीजिए, ये आधा ईमान है जिस्म को पाक और साफ रखना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात आलिया को अगर आप तवज्जो से पढ़ें और सुने तो उससे जिस्म की तहारत, उसकी अहमियत और उसकी जरूरत आसानी के साथ में समझी जा सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से एक सहाबी हैं जिनका नाम है नामी इसमें ग्रामी सय्यदना जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि एक मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ लाए। मेरे मुस्तफा का मामूल था कभी कभार अपने सहाबा के यहां जाते थे, उनकी दावत पर भी और कभी बगैर बुलाए। सहाबा की मिजाज पुरसी के लिए, मेरे सहाबा यहां से उतने दूर रह रहे हैं, किस हाल में है, उनका तर्ज जिंदगी क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि कभी कभार आप उनके पास जाते थे। अलग अलग कबीलों में साहबा की जहां रिहाइश थी, मेरे मुस्तफा वहां तशरीफ ले जाते थे। साहबे इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में दावत दे के बुलाते थे, कभी खाने पर बुलाते थे। और मेरे मुस्तफा जब किसी साहबी के घर में खाने के लिए जाते दावत में, तो कभी कभार आप उनसे पूछ कर तुम्हारे घर में किस जगह में नमाज पढ़ो तुम्हारी ख्वाहिश है। जब साहबा अपने नबी को अपने घर में बुलाते तो उनकी तमन्ना होती थी कि रहमतुल आलमीन मेरे घर में दो रकात नमाज पढ़ते, ताकि रहमतों का बरकतों का मजीद नुजूल होता ही रहे। नबी जहां दो रकात नमाज अदा कर दें वहां तो रहमतों का नुजूल होता ही रहेगा। जाबिर कहते हैं रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु, एक मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहां तशरीफ लाए, तो अहादीस में इसकी सराहत मौजूद है कि आप जिस इलाके में भी जाते थे किसी के घर, तो वहां के लोग जितने होते थे आसपास के, वो सब दीदारे मुस्तफा के लिए वहां हाजिर हो जाते थे कि अल्लाह के नबी आज इस इलाके में आए, आज इनके घर तशरीफ लाए। तो लोगों को मालूम हुआ कि आज जाबिर के यहां अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं, तो बहुत सारा मजमा जमा हो गया। उस पूरे मजमे में दो लोगों के मुतालिक नबी की वजाहत और सराहत तवज्जो से सुनिएगा। हजरत जाबिर कहते हैं कि एक साहब को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, गर्द गुबार से अटे पहुंचे, बहुत सारा उनके ऊपर गर्द गुबार, बाल भी उनके बिखरे हुए। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कौन है, क्या इनको कंघी भी नसीब नहीं कि उस कंघी से अपने बालों को ही दुरुस्त कर लें। कहने को तो ये मुख्तसर सी बात है, लेकिन मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुख्तसर से जुमले में बहुत कुछ समझा दिया। अल्लाह ने कितना हसीन वजूद बख्शा है, इस हसीन वजूद को हसीन बनाकर रखो,
ये कैसा वजूद तुमने बना रखा है, बाल बिखरे हुए हैं, कम से कम कोई कंघी लेते, अपने बालों को ठीक रखते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मांग निकाला करते थे, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बालों को संवार कर रखा करते थे। الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته। علامہ عبد الرحمن جامی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو نعت کہی ہے بڑی عجیب تعبیریں ہیں، یہ انہی کا حق تھا۔ نبی کے رخ زیبا سے صبح کو روشنی ملتی ہے، سبحان اللہ۔ الصبح بدا من طلعته، یہ صبح کی جو روشنی میٹھی میٹھی روشنی نظر آتی ہے یہ نبی کے رخ زیبا کا صدقہ ہے، اور واللیل دجا من وفرته، اور یہ رات کی تاریکی سرور کائنات کی بکھری ہوئی زلفوں کا صدقہ ہے۔ تو اللہ نے بال لیے ہیں، ان کو سلیقے سے رکھو۔ حضرت جابر کہتے ہیں کہ اسی مجمع میں ایک صاحب اور تھے، کپڑے بڑے گندے سندے، بڑے پرانے سے کپڑے گندے سندے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا ان کو اس بات کی توفیق نہیں کہ اپنے کپڑوں کو دھو کر صاف کر لیں؟ اس کا پابند نہیں بنایا کہ اعلیٰ درجے کی پوشاک پہنو، ہو سکتا ہے حالات خراب ہوں، لیکن آپ نے یہ تلقین کی کہ کیا ان کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس سے یہ اپنے کپڑوں کو صاف کر لیں، دھو کر عمدہ بنا لیں، گندگی دور ہو جائے؟ کہنے کو تو یہ بڑی مختصر سی بات ہے، لیکن میرے مصطفیٰ کے اس ایک جملے نے انسانوں کو جینے کا طریقہ اور سلیقہ دے دیا۔ لباس اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات میں سے لباس کو ایک خصوصی نعمت شمار کرایا ہے۔ لباس پہنو، صاف ستھرا پہنو، دیسی توفیق ہے، غربت ہے وہ اپنی جگہ پر، لیکن لباس کو تو صاف رکھ سکتے ہیں۔ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، بڑا بیکار سا لباس پہن رکھا تھا۔ آپ دیکھیں کہ میرے مصطفیٰ زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے کن کن چیزوں پر نظر رکھتے تھے۔ ایک صحابی کو دیکھا کہ بڑے گھٹیا قسم کے کپڑے پہن رکھے ہیں، آپ نے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس کچھ ہے نہیں، مال و دولت کی کمی ہے کیا؟ ان کا بیان سنیے، ان صحابی کا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ ہے، بہت سارے اونٹ ہیں، بہت ساری بکریاں ہیں، بہت ساری بھیڑیں ہیں، مال بھی بہت سارا ہے۔ میرے مصطفیٰ نے فرمایا اللہ کی اتنی ساری نعمتیں ہوتے ہوئے تمہارے بدن پر ان کا ظہور کیوں نہیں؟ اللہ نے اتنا نوازا تو تم نے یہ حالت بنا رکھی ہے، اللہ نے اگر دیا ہے تو اچھا پہنو۔ کہنے کو ایک مختصر سی بات ہے، مگر اس مختصر سے جملے میں مخلوط زندگی، معاشرتی زندگی، سماجی زندگی گزارنے کے لیے بڑی جامع ہدایت اس میں موجود ہے۔ جیسا کہ کل کے بیان میں آپ نے سنا کہ مالی نقطۂ نظر سے دنیا کا ہر انسان برابر نہیں، تفاوت ہے، کوئی بہت مالدار ہے، کوئی متوسط درجے کا ہے، کوئی بالکل غریب ہے۔ غریب انسان کو کسی سے اپنی ضرورت کے بیان کرنے کی نوبت بھی تو آ جاتی ہے۔ اگر بڑے بڑے مالدار ویسے پھٹیچر بنے گھومیں جیسے غریب رہتے ہیں، تو غریب جائے گا کہاں بیچارہ اپنی ضرورت کو پورا کرانے کے لیے؟ مالداروں کو حکم ہے ایسے بن کے رہو، اللہ کی نعمتوں کا ظہور تمہارے بدن پر ہو جائے کہ ہاں ہے کچھ، تبھی تو اتنا اچھا لباس پہنا۔ آپ کا یہ اچھا لباس غریبوں کو ایک پتہ دے دے گا، میری بنیادی ضرورتیں جن کا پورا کرنا ضروری ہے وہ یہاں سے پوری ہو سکتی ہیں۔ وہ سیٹھ صاحب نے اتنا اچھا جب لباس پہن رکھا ہے تو ان کے یہاں کچھ ہوگا ضرور، اور وہ آپ کے لباس کو پہچان کر آپ کے پاس آئے گا، آپ اس کو دیجئے کچھ نہ کچھ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
कपड़ों की हिदायत जहां अपनी उम्मत को अता की कि लिबास पहनना है, कैसा पहनना है। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु तो नबी से बहुत कुछ सीख कर एक ऐलान कर बैठे, बड़ा प्यारा ऐलान है, बड़ी प्यारी बात है। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, गुंजाइश वाले लोगों को चाहिए कि जब नया लिबास पहने तो नबी की सिखाई हुई ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती व अतजम्मलु बिही फी हयाती। ये नया लिबास पहनने की दुआ है, मेरे मुस्तफा ने तलकीन की है। जब कभी को नया जोड़ा पहनो, जब कभी कोई नया लिबास पहनो तो ये दुआ पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती। तमाम की तमाम तारीफें उसी अकेले अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझको वो लिबास अता कर दिया, जिसने मुझको वो कपड़े पहना दिए जिसके दरिया में अपनी शर्मगाह को छुपाता हूं। वो अतजम्मलु बिही फी हयाती, सारी तारीफें उसी अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझको वो लिबास फाखिरा अता किया जिसके दरिया से मैं अपनी जिंदगी में तजम्मुल इख्तियार करता हूं, खूबसूरती पैदा करता हूं। लिबास सत्र भी ढाका जाता है और उसके दरिया से खूबसूरती भी, जेब व जीनत भी इख्तियार की जाती है। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो नया लिबास पहने तो बेहतर यह है कि उतरा हुआ लिबास गरीबों को, फकीरों को, यतीमों को, मिस्कीनों को, जरूरतमंदों को, हाजतमंदों को दे दिया करें। जो शख्स किसी गरीब को लिबास पहनाएगा, जो शख्स किसी फकीर को लिबास पहनाएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको खुशखबरी सुनाई है कि अल्लाह उसको इसकी बरकत से जन्नत में ग्रीन लिबास पहनाएगा, हरा लिबास पहनाएगा। लिबास के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को आगाह किया कि पहनना जरूर, अल्लाह की नेमत समझ के पहनना, किब्र बड़ाई खुदनुमाई ये एहसास दिल के मियां खानों में पैदा ना होने पाए। लिबास अच्छा पहनो, अल्लाह की तारीफ करते करते पहनो, उसकी हम्द व सना बयान करते करते पहनो। ये लिबास तुम्हें मुतकब्बिर न बना दे, ये लिबास तुम्हारे अंदर हुजूम न पैदा कर दे। इस लिबास की बुनियाद पर ये ना सोच लेना कि मैं सबसे अच्छा हूं। कहां से पैदा हो सकता है ये गुरूर? आम तौर पर यह गुरूर पैदा होता है लिबास को टखनों के नीचे रखने से। टखनों में जो लिबास होता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया है। कयामत के दिन अल्लाह तीन लोगों की तरफ नजर रहमत ही नहीं करेगा, वला युज़क्कीहिम, और अल्लाह उनको पाक भी नहीं करेगा। उन तीन लोगों में लिबास के हवाले से याद रखें, वो शख्स भी दाखिल और शामिल है जो तकब्बुर करते हुए टखनों के नीचे अपना लिबास रखता है, वो पैंट हो या पैजामा हो या जुब्बा हो, ऊपर से आने वाला लिबास, मोजों पर ये पाबंदी नहीं। लोग कहेंगे साहब मोजों से आपने अपने टखने ढाक रखे हैं, वो नीचे से आया है लिबास या ऊपर से गया है? वो तो नीचे से आया है। ये कानून उस लिबास के लिए है जो ऊपर से पहना जाए, और लिबास हो चादर हो तो कोई हर्ज नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिबास पहनने के सिलसिले में अपनी उम्मत को आगाह किया, उम्दा हो, अच्छा हो, साफ सुथरा हो, नया लिबास पहने हो तो यह दुआ पढ़ो। बेहतर तो यही है कि गरीबों को, मिस्कीनों को नया लिबास बनवा दो, लेकिन अगर ऐसे हालात नहीं है तो कम अज कम सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये आखिरी दर्जे की बात तो मान ही लेना चाहिए कि उतरा हुआ लिबास किसी गरीब को दे दो। हम और आप दिल्ली में रहते हैं, गुर्बत का अंदाजा नहीं कर सकते,
इस धरती पर लोग कैसी कैसी जिंदगी गुजार रहे हैं। सह सर्दी है और बच्चों के पास ऐसा लिबास नहीं कि उनके पैर ढक सकें, ऐसे ही गांव देहातों में बच्चे हैं। सह सर्दी है और ऐसा लिबास नहीं कि ये बाजू और कंधे ढांके जा सकें, खुले घूम रहे हैं। ऐसा लिहाफ नहीं जिसको ओढ़ कर वो सो सकें। सारी दुनिया के लोग दिल्ली वालों की तरह ढूंढना रहते हैं, यहां तो अल्लाह की बड़ी नियामतें हैं, बेशुमार नियामतें हैं। अल्लाह की इन नियामतों में गरीबों का जो दर्द है, गरीबों की जो गुर्बत है, उसका हम और आप तसव्वुर नहीं कर सकते। बाहर निकल के देखिए, अपने मुल्क में जाके देखिए क्या हाल है गरीबों का। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की इस वदाहत को अगर सामने रखें, हम लोग अपने कपड़ों को जितना जाये करते हैं, अगर उतरे हुए कपड़ों को ही जमा कर दें और गरीबों में, यतीमों में, मिस्कीनों में, गांव देहातों में भेज दें, तो उनकी जिंदगी का नक्शा ही बदल जाए। हमारे यहां रिवाज नहीं, लेकिन और मुल्कों में रिवाज है। वो दीवार बनाते हैं और वहां खूंटियां लगा देते हैं और एक ऐलान लिख देते हैं, वो कपड़ा जो आपकी जरूरत से जायद है यहां टांग जाएगी। लोग टांग जाते हैं। और दूसरा ऐलान ये लिखा होता है, जिनको जरूरत है वो बगैर किसी से इजाजत लिए हुए ये कपड़ा ले जा सकते हैं। जिनका कपड़ा उनकी जरूरत से जायद है वो वहां टांग जाते हैं, जो जरूरतमंद होते हैं वो ले जाते हैं। एक और तरीका है जो मैंने अपनी आंखों से देखा है, इंग्लैंड में वहां बड़े बड़े बॉक्स बने होते हैं, उसके ऊपर कपड़ा डालने की जगह बनी होती, खाना होता है, और उसके ऊपर वो लिख देते हैं कि आप अपने इस्तेमाली कपड़ों को जो आपकी जरूरत से जायद है यहां डाल जाइए, आपके बदन का उतरा हुआ ये कपड़ा ये सोसाइटी, ये खिदमत गुजार कमेटी मुस्तहिकों को पहुंचा दे। उस सोसाइटी का नाम उसके ऊपर लिखा होता है, उस कमेटी का नाम उसके ऊपर लिखा होता है। हफ्ते में 15 दिन में जब उसका ढक्कन खोला जाता है, वो कपड़ों से पूरा बॉक्स भरा होता है, उसको वो निकालते हैं और अफ्रीका के गरीब ममालिक के लोगों तक उसको बाकायदा पहुंचाते हैं। इसलिए कि ईमानदार लोग एक दो मर्तबा कपड़ा पहनते हैं, उसके बाद फेंक देते हैं। फेंकने के बजाय वो कपड़ा किसी के काम आ जाए, ये ज्यादा बेहतर है। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस फरमान पर उन लोगों ने अमल करना सीख लिया। उतरा हुआ कपड़ा गरीब को दे दो, उसकी जरूरत पूरी हो जाए, उस कपड़े को जाये नहीं करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्मानी तहारत के ताल्लुक से जो हिदायत दी हैं, आज उम्मत का बड़ा तबका उससे बिल्कुल नाआशना है, गफलत की जिंदगी गुजार रहा है। नापाकी की हालत में रात नहीं गुजरनी चाहिए, जनाबत की हालत में घर में कयाम नहीं होना चाहिए। नहाने की हाजत पेश आ जाए, फज्र की नमाज से पहले पहले पाक हो जाओ, पाक होकर अल्लाह के घर में हाजिर होकर नमाज अदा करो। अगर नहाने की हाजत हो गई, फजर की नमाज से पहले गुस्ल नहीं किया, सोते रहे और दिन गुजर गया, फिर शाम आ गई, फिर नापाकी वही बरकरार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाह फरमा दिया कि जिस घर में जुनूबी यानी नापाक सोता है, अल्लाह की रहमत के फरिश्ते उस घर में नहीं जाते। लोग रोना रोते हैं कि रहमत नहीं, बरकत नहीं, कमा कर लाते हैं लेकिन वो जरूरियात की तकमील नहीं हो पाती। मेरे ईमान वाले भाइयों, इसका जायजा तो ले लो कि उस घर में नापाकी की हालत में रातें तो नहीं गुजारी जा रही, जनाबत की हालत में गुस्ल फर्ज हो चुका है, पूरा दिन यूं ही गुजार दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक हिदायत दी और अमली तौर पर करके दिखाया। बुखारी शरीफ में, हदीस की दीगर किताबों में नबी अलैहिस्सलाम का वो मामूल मनकूल है।
सोहबत के बाद जब गुस्ल फर्ज होता है, अगर फौरन गुस्ल नहीं किया तो फिर क्या करना चाहिए? एक आदमी पर उस सोहबत के नतीजे में गुस्ल फर्ज हुआ और वो फौरन गुस्ल नहीं करना चाहता, वो ये चाहता है कि जब सुबह नमाज का वक्त होगा, फज्र की नमाज के वक्त में, अजान के वक्त में गुस्ल करके नमाज पढ़ूंगा तो क्या रात भर ये ऐसे ही जानवरों की तरह पड़ा रहेगा? नहीं, करोड़ों दरूद सलाम हो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने इस हालत में भी कम से कम नापाकी की जगह को, शर्मगाह को धोकर बावजू होकर लेटने की ताकी। ठीक है, गुस्ल बाद में कर लेना, फज्र से पहले कर लेना, जरूरी नहीं कि फौरन ही गुस्ल किया जाए, कोई बात नहीं, लेकिन उस अमल से फारिग होकर शर्मगाह को धोकर वजू करो। हालांकि जनाबत में वजू का कोई मफहूम नहीं समझ सकते, लेकिन बड़ी हिकमतें हैं इसमें। अगर किसी पर गुस्ल फर्ज है और वो वजू कर रहा है तो क्या उसका वजू वाला अमल जनाबत की हालत में वजूद में आ जाएगा? नहीं, उस वजू से कुछ नहीं कर सकता वो, लेकिन वजू फिर भी करना है। जिस घर में जनाबत की हालत में लोग रातें गुजारते हो, पूरा दिन गुजर गया जनाबत की हालत में, मियां बीवी और बच्चे सब ऐसे ही नापाकी की हालत में रह रहे हैं, कई कई दिन गुजर जाते हैं और जुनूबी इंसान जिस पर गुस्ल फर्ज है वो गुस्ल किए बगैर उस घर में सो रहा है, रहमत के फरिश्ते नहीं आ सकते, तो जिंदगियों में बरकत कहां से आएगी? घर में रहमत का नुज़ूल कहां से होगा? लड़ाई झगड़े नहीं होंगे तो और क्या होगा? जिस घर में रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल होता रहता है, दीगर बरकतों के अलावा बड़ी बरकत ये होती है कि उस घर में लड़ाई झगड़े नहीं होते, रहमत के फरिश्ते आ रहे हैं, लोग प्यार मोहब्बत के साथ पूरी फैमिली रहती है। और जिस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, वहां आए दिन झगड़े, बाप बाप पे झगड़े, मामूली मामूली बातों पर मारपीट। ताहिया कीजिए, इरादा कीजिए कि जनाबत की हालत में जहां तक इजाजत है उस रात में फज्र से पहले पहले गुस्ल करके मस्जिद में जाना है। जनाबत की हालत में कई कई रातें गुजर रही हैं, नापाकी की हालत में कई कई दिन गुजर रहे हैं। उलमा ने तो नापाकी की हालत में खाना खाना भी मकरूह लिखा है, नापाक है नाश्ता चल रहा है, नापाक है खाना खाया जा रहा है, नापाक है घर से बाहर निकल के मार्केटिंग की जा रही है, जनाबत की हालत में दुकानदारी की जा रही है, जनाबत की हालत में लोगों से उलमा से मुलाकातें की जा रही हैं। ये कौन सा तर्ज जिंदगी अख्तियार कर लिया? घर से बाहर निकले हैं और ये जिंदगी का चिराग न जाने किस मोड़ पर बुझ जाए अगर जनाबत की हालत में इंतकाल हुआ है, अल्लाह की बारगाह में किस हाल में पेश हुए। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत से फितरी तौर पर गुस्ल तो फर्ज होगा ही, उससे कौन इनकार कर सकता है, लेकिन जब जनाबत की हालत हो और गुस्ल फर्ज हो जाए तो जल्द से जल्द अपने आप को पाक करने की कोशिश की जाए। तो गुस्ल तो कभी कभार फर्ज होता है, उसकी वजूहात आपके इल्म में यकीनन होंगी। वजू बार बार उसकी हाजत पेश आती है, मुतअद्दद बार उसकी जरूरत पेश आती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है, बावजू रहा करो, जहां तक मुमकिन हो सके अपने आप को आप बावजू रखिए। ये ना सोचिए कि जब नमाज का वक्त आएगा तो वजू करेंगे, अभी वजू करने की क्या जरूरत, अभी तो ईदगाह जा रहे हैं जलसे में, वहां वजू की क्या जरूरत? ईदगाह पर मसाजिद के अहकाम नाफिज नहीं होते, यहां वो औरत भी आ सकती है जिसको वो अय्याम खास लाहिक हैं, जिसमें शरीयत नमाज भी माफ कर देती है। इस हालत में वो खातून मस्जिद में कदम नहीं रख सकती, लेकिन ईदगाह में आ सकती है। यहां वजू करके आना जरूरी नहीं है, लेकिन शरीयत का मशवरा है, कहीं भी जाओ कोई भी हालत हो बावजू रहा करो। क्यों? शैतान हमारा और आपका खुला हुआ दुश्मन है। शैतान जो
हमारा दुश्मन है तो उससे अपने तहफ्फुज़ के लिए कौन सा हथियार हमारे पास रहे, कौन सा औजार हमारे पास रहे, कौन सी ऐसी ढाल में हम महफूज रहे कि शैतान हम पर वार न कर सके। इसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको वजू का अमल दिया है। बावजू रहना सीखो, वजू टूट जाए फिर वजू कर लो। कुरान पाक को हाथ लगाना है नहीं लगाना वो एक अलग मौजू, अभी नमाज पढ़नी है नहीं पढ़नी वो एक अलग मौजू। ज्यादा से ज्यादा बावजू रहने की कोशिश करें। जो इंसान बावजू रहता है वो दुश्मन शैतान दुश्मन के बिल मुकाबिल मुसल्ला है, उसके पास हथियार है, वो महफूज हो चुका है, ढाल है उसके पास शैतानी वार शैतानी हमलों से अपने आप को बचाने के लिए। बावजू रहना जरूरी है। इस्लामी फलसफे को देखें, आप सबको एक मसला यकीनन मालूम होगा, बावजू शख्स अगर सो जाए तो सोने से उसका वजू टूट जाता है। ये कानून मालूम है, नींद सोना ये नाकिज़ुल वजू है, वजू को तोड़ने वाला अमल है। कोई इंसान बावजू है और फिर वो सो जाए उसका सोना उसके वजू को दरहम बरहम करके रख देगा, वजू टूट जाएगा। हां मेरे मुस्तफा की नींद, इमामुल अंबिया का सोना नाकिज़े वजू नहीं था। कई बार ऐसा हुआ कि आप अलैहिस्सलाम सहाबा के सामने सोए, सहाबा अपने सर की खुली आंखों से देख रहे हैं मेरे मुस्तफा सो गए। सोने के जो असरात होते हैं, नींद के जो असरात होते हैं, सहाबा ने अपने सर की आंखों से देख लिए कि हां नींद के और सोने के असरात तारी हैं नबी अलैहिस्सलाम पर। आप बेदार हुए और सीधे मस्जिद नबवी में गए और इमामत फरमाई और सहाबा को नमाज पढ़ाई। जिन सहाबा ने नबी के सोने को देखा उनके ताज्जुब की इंतहा न रही। जो शरीयत नबी ने हमें दी है उसका एक कानून यह है कि सोने से वजू छूट जाता है। कानून देने वाले सोए और बगैर वजू किए हुए नमाज पढ़ाने चले गए तो सवाल करना फितरी तकाजा बन गया। उनमें तजस्सुस पैदा हुआ कि नबी से पूछेंगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तो अभी सो गए थे, वजू फरमाया नहीं, बगैर वजू के आपने नमाज पढ़ाई। ये अमल हमारी फहम से हमारी समझ से हमारे शऊर से बालातर है। बारगाह रिसालत मआब अला साहिबे सलातो सलाम से ये सवाल करने वाले सहाबा को क्या जवाब मिला था? सोने के हरफों से लिखने के काबिल है। मेरे मुस्तफा ने फरमाया था मेरी आंख सोती है मेरा दिल नहीं सोता। लेकिन हमारे और आपके लिए कानून क्या है? हमारे और आपके लिए कानून यह है कि आंखें सोई हैं नींद तारी हो गई वजू टूट जाएगा। शरीयत क्या कहती है? सोने से पहले कोई आदमी अपनी अकल का इस्तेमाल करे कि मियां सोने से पहले तो वजू करना ही नहीं चाहिए और फायदा क्या है? सोकर जब वजू टूट ही जाता है सोने के नतीजे में और नींद के नतीजे में जब वजू टूट जाता है तो सोने से पहले क्यों वजू करे? लेकिन नबी की हिदायत है वजू करके सो। सोने का वक्त हुआ ऐसे मत सो जाना, वजू करके आओ। कोई ये न कहे कि सोने से वजू टूट जाता है तो वजू करने का फायदा क्या है और शरीयत का मशवरा यह है वजू करके सो। क्यों? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादे ग्रामी है जब बंदा सोने के लिए अपने बिस्तर पर पहुंचता है उसके पास एक फरिश्ता आता है और एक शैतान आता है। फरिश्ते की तमन्ना यह है कि ये सोने वाला अल्लाह का जिक्र करते करते सोए। फरिश्ते की ख्वाहिश ये होती है अल्लाह का ये बंदा जब सोए और इसकी आंखों में नींद का खुमार आ जाए और ये सोने लगे तो इसकी जबान पर अल्लाह का जिक्र जारी हो। और शैतान की ख्वाहिश ये होती है कि जब ये सोए तो इसकी आंखों में गलीज मंजरनामे। शैतान की तमन्ना है।
सोए और इसकी आंखें बंद हो रही हों तो इसके कान के पर्दों से गानों की और मौसीकी की आवाज टकरा रही हो इस हाल में ये सोए। शैतान की तमन्ना यह होती जब ये सोए तो जबान से कुछ गलीज जुमले, गानों के जुमले, फोहश जुमले गुनगुनाता हुआ सोए। जब इसकी आंखें बंद हो तो इसके दिल और दिमाग पर शैतानी तखयुलात कार फरमा हो। एक तरफ फरिश्ता है और एक तरफ शैतान, किसकी तमन्ना पूरी करनी है? कुछ बोला करें, फरिश्ते की तमन्ना पूरी कर। शैतान के बिल मुकाबिल फरिश्तों की तमन्ना पूरी करनी है उसका आसान नुस्खा यह है, वो हथियार लेकर बिस्तर पे जाओ कि शैतान तुम्हारा दुश्मन तुम पर हमला ना कर सके। वो ढाल लेकर बिस्तर पर पहुंचो कि वो शैतान तुम्हारा दुश्मन तुम पर हमला ना कर सके, उसकी मुराद पूरी ना हो सके। ये फलसफा है सोने से पहले वजू करने का। वजू करके सोया करेंगे इंशाल्लाह। वजू करके बिस्तर पे जाइए और याद रखिएगा, अगर किसी खातून को वो मखसूस अय्याम लाहिक हैं फिर ये ना सोचे कि मेरे ऊपर तो गुस्ल फर्ज है मैं क्यों वजू करूं। नहीं, उस हालत में भी वजू करना है। नापाकी के मसाइल अपनी जगह पर, नमाज की माफी के मसाइल अपनी जगह पर, वजू करके सोना है क्योंकि अभी बिस्तर पे शैतान भी आके खड़ा होगा, उसकी तमन्ना होगी कि यह गलीज प्रोग्राम देखता देखता सोए। फरिश्ते की तमन्ना यह है कि अल्लाह का जिक्र करते करते सोए, शैतान हमला आवर ना हो, शैतान के से बचने के लिए, उसके वार से बचने के लिए अपने पास मजबूत ढाल होनी चाहिए और वो ढाल वजू है। वजू करके बिस्तर पे आएंगे तो शैतानी असरात से इंशाअल्लाह पूरी पूरी हिफाजत हो। नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, वार ही होने को है गाफिल संभल, आ न जाए दीन और ईमान में खलल, बाज आहा बाज आए बद अमल, एक दिन मरना है आखिर मौत है। इससे भी मफर है किसी को, इससे भी बचा है कोई? ये जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे, बड़े ताजवर आए, बड़े नाम पर आए, बड़े दबदबे वाले आए, बड़ी अजमतों वाले आए, बड़ी सल्तनत वाले आए, और ये जमीन है कि सबको निगल गई, उनका नामो निशान बाकी नहीं। एक दिन मरना है आखिर मौत है, कर ले जो करना है आखिर मौत है। वजू करके बिस्तर पे जाइए, अल्लाह का जिक्र कीजिए, आंखें बंद होने वाली हैं। मेरे ईमान वाले भाइयों, जिस तरह एक किसान खेत में बीज डालने से पहले जमीन को नरम करता है, बंजर जमीन में बीज डालने से उसे मालूम है कि काश्त नहीं की जा सकती, सख्त जमीन में बीज डालने से पौधा बरामद नहीं हो सकता। एक किसान इतना समझदार होता है कि वो बीज डालने से पहले जमीन को नरम करता है, उसमें खाद डालता है और फिर बीज उसके हवाले करता है इस उम्मीद पर कि अब ये पौधा बनेगा, पौधे पे फूल आएंगे और फल आएंगे, फिर वो बीज हमारे लिए बारावर साबित होगा। इसी तरह ये हमारे और आपके दिलों की जमीन बड़ी बंजर हो चुकी है, हमारे और आपके दिलों की जमीन बड़ी सख्त हो चुकी है, इस बंजर जमीन में दीन और ईमान का बीज डालने के लिए उसका नरम करना बहुत जरूरी है। अगर ऐसे बीज डाल दिया गया तो इस बंजर जमीन से उस बीज का कोई पौधा अमल की शक्ल में जाहिर नहीं हो सकता। वो कौन सी चीज है जो दिल की बंजर जमीन को नरम कर दे? वो कौन सी चीज है जो दिल की सख्त जमीन को नरम कर दे ताकि उसमें जो पौधा बीज डाला जाए वो आमाल की शक्ल में बाहर निकले? उलमा ने लिखा है कि बस वो एक चीज है और उसका नाम है मौत। ये मौत दिल की बंजर जमीन को जोड़ कर नरम कर देती है। मौत की याद इंसान के दिल की सख्ती को खत्म कर देती है। यही वजह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
हर महफिल में, बल्कि यूं कहिए कि हर अहम मजलिस में और हर अहम महफिल में, हर अहम मकाम पर, बल्कि खुशियों के मकाम पर भी मौत का तस्किरा कर दिया करते थे। कहीं दिल की बंजर जमीन और ज्यादा बंजर ना हो जाए, दिल की जमीन नर्म हो, मेरे मुस्तफा बार बार मौत का तस्किरा किया करते थे। मेरे नबी ने कभी मौत से डराया नहीं है, मौत डरने की कोई चीज नहीं ईमान वाले भाइयों। मौत से कभी मत डरना कि हाय मौत ना आ जाए, वो तो आके रहेगी। जिसका आना यकीनी उससे डरना क्या। और ये भी यकीन रखिए, वक्त से पहले नहीं आ सकती, कुछ भी हो जाए नहीं आ सकती, रब्बे काबा की कसम नहीं आ सकती, वक्त से पहले नहीं आ सकती। अगर मौत वक्त से पहले आ जाया करती तो नारे नमरूद में इब्राहिम न जाने कब के जल चुके होते। अगर मौत वक्त से पहले आ जाया करती तो यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं से निकलते क्यों। अगर मौत वक्त से पहले आ जाती तो बहरे कुलजुम का सीना क्यों फटता और मूसा अलैहिस्सलाम तमाम बनो इसराइल को लेके पार कैसे हो जाते। उनको तो उसी में डूब के मर जाना चाहिए था। मौत से डरना कोई माना नहीं, बेमकसद जुमला ऐसा मौत से डरना, कोई जरूरत नहीं है डरने की। आएगी तो जरूर आएगी, वक्त से पहले नहीं आ सकती, और जब वक्त आ जाएगा तो टल नहीं सकती। कुछ भी कर ले, जिन दवाइयों से अभी तक फायदा हो रहा था वही दवाइयां मार डालती हैं अस्पताल के दर्जे में। जिस खाने से बदन में मौजूद करोड़ों सेल्स को एनर्जी मिल रही थी, जिस गिज़ा से वही गिज़ा पैगामे अजल बन जाती। पानी पिया उसी से मर गए, खाना खा रहे तो लुकमा अलग में लग गया, वही मौत का सबब बन गया। ये तो लोगों की बातें हैं कि ये ना होता तो ना मरते। सवाल ये है कि वो क्यों ना होता जो मुकद्दर हो चुका है, वो तो होके रहेगा। देखिए, शादी ब्याह का मौका, निकाह का मौका बड़ा खुशी का मौका होता है ना, लेकिन अपने नबी की, नबी के उस हुस्ने इंतखाब को देखें कि आप अलैहिस्सलाम ने खुतबे में आयात कुरानिया का जो इंतखाब किया है, एक ऐसी आयत भी उस खुशी के मौके के लिए मेरे मुस्तफा ने मुंतखब कर ली जिस आयत में मौत का तज़किरा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वा अंतुम मुस्लिमून। मौत का तज़किरा है कि नहीं है। ये मौत दिल की बंजर जमीन को नर्म कर देती है, मौत की याद इंसान के दिल की सख्ती को खत्म कर देती है। सोने का वक्त है, दुनिया कहती है कि रेस्ट करने जा रहे हैं, बिस्तरे इस्तराहत पे जा रहे हैं, बेडरूम में जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? आराम करने। दिन भर के थके मादे हैं तो जरा इस्तराहत करेंगे, रेस्ट लेंगे। ये दुनिया के इंसानों की ताबीरें हैं, मेरे मुस्तफा की ताबीर ये है कि तुम मौत के बिस्तर पे जा रहे हो। कहाँ जा रहे हो? मौत के बिस्तर। ये बिस्तर वो है जिस पर न जाने कितने लोग सोए, सोए तो फिर सोते ही रह गए। सुबह पोता जगाने आया कि दादा नमाज फज्र का वक्त हो चुका है, अल्लाह का मुनादी निदा लगा चुका है, उठो। दादा वहां हो तो बोले। बेटा आया, अब्बा हुजूर अजान हो चुकी है, रोजाना तो आप तहज्जुद के वक्त में उठा करते थे, आज अजान फज्र हो चुकी है, क्यों नहीं उठे? अब्बा वहां हो तो बोले। अब्बा तो वहां जा चुके जहां उनका असली घर है। ये इस्लाम की ताबीर है, मेरे मुस्तफा की ताबीर है कि मौत का बिस्तर है, तो फिर क्यों ना मरने से पहले कुछ तैयारी कर लो। अल्लाह का जिक्र करो, आंखें बंद होने जा रही हैं, कानों की कुव्वत समाअत खत्म होने जा रही है, जबान की कुव्वत गोयाई खत्म होने जा रही है, नाक की कुव्वत शामा खत्म होने जा रही है, तुम्हारे हाथों पैरों की हरकत ठहरने जा रही है,
कुछ याद कर लो अपने अल्लाह को। नबी अलैहिस्सलाम के मामूलात सुनिए, आदाब जिंदगी में, जिंदगी कैसे गुजरती है, अगर ये मालूम ना हुआ तो फिर जानवरों की जिंदगी में और इंसानों की जिंदगी में फर्क क्या रहेगा। बिस्तर पे जाइए बावजू होकर और नबी का एक मामूल सामने रखिए, हमारी माए बहने भी तवज्जो से सुन लें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि बिस्तर पर लेटने से पहले आप अलैहिस्सलाम अपने दोनों हाथों को ऐसे मिलाते थे जैसे कि दुआ मांगी जाती है। इन दोनों हाथों को मिला के आप कुल हुवल्लाहु अहद मुकम्मल सूरत, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मुकम्मल सूरत, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मुकम्मल सूरत, ये तीनों सूरतें पढ़कर इसी हाल में हाथ उठे रहते थे मेरे मुस्तफा के। और ये सूरतें पढ़कर आप अलैहिस्सलाम अपने दोनों हाथों पर दम करते, फूंक लेते। इन सूरतों को पढ़ के अपने हाथों पर फूंक मारी। अहादीस में मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक बदन के जिस जिस हिस्से पर पहुंच सकते थे, जहां जहां हाथ का पहुंचाना मुमकिन था वहां वहां तक मेरे मुस्तफा अपने हाथों को अपने बदन पर फेर लिया करते थे। करेंगे ऐसा अमल इंशाअल्लाह। सोने से पहले अल्लाह की पाकी बयान करो, सुभान अल्लाह 33 मरतबा। सोने से पहले अल्लाह की हम्द बयान करो, तारीफ बयान करो, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा। सोने से पहले अल्लाह की बड़ाई बयान कर लो, मरने जा रहे हैं जबान तो बंद हो जाएगी ना, पता नहीं इसके बाद अल्लाह की तस्बीह बयान करने का मौका मिला न मिला। मौत की आगोश में जा रहे हैं, हो सकता है इसके बाद सोते ही रह जाएं और अल्लाह की तारीफ बयान करने का मौका ना मिले, अल्लाह की बड़ाई बयान करने का मौका ना मिले, तो क्यों ना भी सोने से पहले अल्लाह की तस्बीह बयान कर लो, उसकी तारीफ बयान कर लो, उसकी बड़ाई बयान कर लो। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर 34 मरतबा, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा। जितना टाइम लगाते हैं मोबाइल में देखने में, मोबाइल के देखने में, ट्वीट करने में, फेसबुक को सर्च करने में, गूगल पे जाने में, यूट्यूब पे जाने में इतना टाइम लगता है, सब घटाओ अलग। उसको याद करो जिसने कायनात में वजूद बख्शा है एक मकसद के लिए। आयतुल कुर्सी याद है तो वो भी पढ़ लें। सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें आमनर रसूल से लेकर फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन तक, जिस घर में 3 दिन तक ये आयतें नहीं पढ़ी जाती हैं वहां शयातीन का दुखूल और नफूज होने लगता है, और जिस घर में सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ ली जाती हैं वहां शयातीन का मन दखल अल्लाह खत्म कर देता है। अल्लाह का जिक्र करते करते सोएंगे। आखिरी जुमला अल्लाहुम्मा बिस्मिक, अल्लाहुम्मा बिस्मिक अमूत व अहया, ऐ अल्लाह मैं तेरे ही नाम से मरता हूं, जा रहा हूं मरने, इकरार एहसास, मरने जा रहा हूं, ऐ अल्लाह तेरे नाम से मर रहा हूं, तो तेरे ही नाम से उठूंगा। आपने बारहा सुना होगा कि एतबार खात्मे का होता है, ईमान पर खात्मा होगा तो ईमान के साथ उठाए जाएंगे, ये खात्मा ईमान पर होने जा रहा है, अल्लाह का नाम लेके मरने जा रहे हैं और जब उठेंगे तो जबान पे अल्लाह का जिक्र जारी होगा। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। दाहिनी करवट पे लेटिए, अपना दाहिना हाथ अपने रुखसार के नीचे रख लीजिए, दाहिनी करवट लेकर के ये पढ़ करके सो जाइए। ये मुतालबा नहीं है कि पूरी रात इसी दाहिनी करवट पर ही लेटना मसनून हो, नहीं, आगाज यहां से कीजिए। बदन के कुछ तकाजे होते हैं,
करवट बदलनी है तो बाद में बदलेंगे, सीधे लेटना है थोड़ी देर के लिए वैसे भी लेट जाइए, पट लेटना मना है, सीधा नीचे और पुष्ट ऊपर ये ममनू है। दाई करवट से आगाज कीजिए लेटने का, उसके बाद आप करवट को चेंज कर सकते हैं। तहज्जुद के वक्त में तौफीक मिले तो उठिए और तहज्जुद पढ़िए, तहज्जुद की बरकत से अक्ल तेज होती है, तहज्जुद की बरकत से फहम और शऊर में तरक्की होती है, तहज्जुद की बरकत से जबान में अल्लाह तासीर पैदा कर देता है जो दिलों की गहराइयों में बात उतर कर सुनने वाले को अमल पे आमादा कर देती है। इन नाशियतल लैल ही अशद्दु वतअ व अक्वमु क़ीला, ये कुरान में तहज्जुद की फजीलत बयान की गई है, इसके दरिया से जबान में तासीर पैदा होती है। तहज्जुद पढ़िए, तमाम अंबिया रसूल सालिहीन का तरीका रहा है, तहज्जुद पढ़िए, इसके दरिया से अल्लाह की खुसूसी रहमतें आप पर नाजिल होंगी, तहज्जुद पढ़िए, इसके दरिया से अल्लाह की जानिब से खुसूसी बरकतें नाजिल होंगी, और तहज्जुद पढ़िए, इसके नतीजे में आप सेहतमंद भी रहेंगे, और तहज्जुद पढ़िए, इसकी बरकत से अल्लाह अपनी खुशनुदी भी अदा कर देगा, अपने महबूब और मकबूल बंदों में दाखिल और शामिल कर लेगा। और फिर तहज्जुद पढ़ेंगे तो आप तारीखी में तन्हाई में, किसी को आपने बताया नहीं कि आप तहज्जुद गुजार रहे हैं, किसी के सामने आपने ऐलान नहीं किया कि आप तहज्जुद गुजार रहे हैं, तन्हाइयों में तहज्जुद पढ़ी जाती है मगर इसकी खुशबू कायनात में फैल जाती है। ये बुजुर्ग लोग क्या ऐलान करते घूमते हैं कि मैं तहज्जुद गुजार हूं, और दुनिया कहती है कि हजरत तहज्जुद गुजार हैं, तहज्जुद की वो खुशबू है जो रोके नहीं रुक सकती, ये खुशबू तो फैल कर रहेगी और लोगों के दिलों में अकीदत पैदा करके रहेगी। फिर सो जाइए, फिर उठिए, जब आंख खुले सोने के बाद, अल्लाह का नाम लेकर सोए थे, जब आंख खुले सोने के बाद जबान पुकार उठे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, यही कह के सोए थे ना, अरे अल्लाह तेरे नाम से मरने जा रहा हूं और तेरे ही नाम के साथ में जिंदा होगा, अल्लाह ने फिर जिंदा कर दिया, आंखें देखने लगी, कान सुनने लगे, जबान बोलने लगी, हाथों पैरों में हरकत आ गई, उसी का नाम लो, उसी के हम्द सना बयान करो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा अमातना व इलैहिन नुशूर। तमाम की तमाम तारीफें उसी अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें मारने के बाद दोबारा जिंदा कर दिया। उठ गए, जरूरियात से फारिग हो जाइए और वजू कीजिए, वजू में मिसवाक का खास एहतमाम, जो नमाज उस वजू से पढ़ी जाए जिस वजू में मिसवाक की है, ऐसे वजू वाली नमाज उन 70 नमाजों पे भारी हो जाती है जिनके वजू में मिसवाक न की गई हो। मुंह की तहारत ये मतलूब है, मुंह साफ सुथरा रहे। उलमा ने लिखा है कोई ऐसी चीज इस्तेमाल न करो जिससे मुंह में बदबू पैदा हो, शरीयत का यही तो मुतालबा है, तंबाकू ना इस्तेमाल करो इससे तुम्हारे मुंह में बदबू पैदा होगी। लोग कहते हैं कि मौलवी लोग तो ऐसे ही कहते रहते हैं, वो तंबाकू का पैकेट खरीदा उस पर बिच्छू बना हुआ है, बिच्छू, ये बिच्छू क्यों बना दिया, कुछ तो खतरा है इसमें, बिच्छू नहीं बनाया तो उसके ऊपर लिख दिया सेहत के लिए नुकसानदेह है, अभी बेदार नहीं हुए, नबी की तो मान नहीं रहे थे, डॉक्टरों की मान लो जिनके पास इलाज के लिए जाते हो, जिनके पास अपने बदन के इलाज के लिए जाते हैं, मेडिकल साइंस ने उनके तमाम डॉक्टरों ने दुनिया के सामने ऐलान कर दिया तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुजिर है, ये बिच्छू है डस लेगा तो खत्म ही करके रहेगा, ये तुम्हारे वजूद के लिए बहुत नुकसानदेह पहलू इसके अंदर मौजूद है। इनकी जो समझ में आ जाया है मेरे मुस्तफा ने बहुत पहले बता दिया था, नबी की बात को सामने रख के उसके ऊपर अमल करो, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। पान खा रहे हैं और बातचीत भी चल रही है, मसला मालूम करने गए पान खा के इमाम साहब के पास, सवाल किया तो उनके सफेद कुर्ते को रंगीन बना के वापस हुए, और बेचारे इमाम साहब अगर ये कह दें कि आप ये क्या हरकत कर रहे हैं,
पान साफ कीजिए, भूख के आइए और मुंह साफ करके मसला मालूम करने आइए, तो फिर वो वहां से उठ के सीधे सदर साहब के पास जाएंगे। इमाम बड़ा मुतकब्बिर आ गया, इसको हटाओ। वो नबी का तरीका और सलीका आपको सिखा रहा है और आप उसके हटाने की तैयारियों में मशगूल हो गए। हर वो चीज जो मुंह में बदबू पैदा करे, मेरे मुस्तफा ने अपने मानने वालों को मना किया है कि उसको इस्तेमाल न करो और न उसको इस्तेमाल करके मस्जिद में आओ। करेंगे कोशिश इंशाअल्लाह। मेरे ईमान वाले भाइयों, ये बीड़ी हो या सिगरेट, ये मसला मत मालूम करना कि हलाल है या हराम। आप तो ये मसला मालूम करो शरीयत से कि इससे बदन को नुकसान पहुंचता है या नहीं, मुंह में बदबू पैदा होती या नहीं, फरिश्तों को तकलीफ होती या नहीं, नमाजियों को तकलीफ होती या नहीं। जब ये मालूम करोगे तो बड़े नुकसान से बच जाओगे इंशाअल्लाह, हिफाजत हो जाएगी बड़े नुकसान से। मस्जिद जा रहे हैं, मस्जिद घर से वजू करके, अरे घड़ी पर नजर मेरी अब पड़ी, 15 मिनट बचे हैं सिर्फ। बहुत कुछ आदाब जिंदगी, ये कोई मामूली चीज नहीं है, बहुत अहम चैप्टर है। इसके दामन में बड़ी वसातें हैं, बड़ी गहराइयां हैं, बड़ी गहराइयां हैं। ये तो हमारी अभी इब्तिदा थी और बाकी कितने बचे हैं, 15 मिनट। तो फिर मैं कुछ अहम अहम खास खास बातें आपको बताता हूं जो हमारी समाजी और माशरती जिंदगी से वाबस्ता है। बाजार जाते हैं, बाजार सभी को जाना होता है जरूरियात की तकमील के लिए। बहुत अहम तोहफा दे रहा हूं अपने नबी के हवाले से, उसको गिरह में बांध लेना। दुनिया की तमाम जगहों में और दुनिया के तमाम खित्तों में सबसे बेहतरीन खित्ते और सबसे बेहतरीन जगहें अल्लाह के घर यानी मस्जिद है। इनसे बेहतर तो कोई खित्ता रूए जमीन पर हो नहीं सकता। इस रूए जमीन पर सबसे बुरी जगह बाजार, बड़ा सुना होगा आपने, सबसे अच्छी जगह मस्जिद और सबसे बुरी जगह बाजार। होगी किसी के हक में बुरी जगह? वो नबी ने वो फार्मूला दे दिया है, अगर उसको अपनाकर बाजार में जाएंगे 10 लाख नेकियां आपको बाजार में दाखिल होने पर मिलेगी। कितनी नेकियां? 10 लाख नेकियां। तभी तो उलमा ने लिखा है कि मोमिन के हक में कोई चीज दुनिया है ही नहीं, उसके पास नबी की सुन्नत का फार्मूला मौजूद है। वो जिस काम को नबी की सुन्नत के सांचे में ढाल देगा वही दुनिया दी। मोमिन के हक में कुछ भी दुनिया नहीं, उसका हरामल दीन बन जाता है। खाना कौन नहीं खाता? मोमिन ने खाना खाया सुन्नत के मुताबिक, वो खाना दीन बन गया। पानी कौन नहीं पीता? ईमान वाले ने पानी पिया सुन्नत के मुताबिक, पानी पीना दीन बन गया। शादी भी कौन नहीं करता? ईमान वाले ने शादी की सुन्नत के मुताबिक, उसकी शादी दीन बन गई। कौन नहीं सोता? ईमान वाला सोया है नबी की सुन्नत के मुताबिक, उसका सोना भी इबादत बन गया। आपके लिए कोई दुनिया नहीं है, आप तो हर अमल को नबी के तरीके पर कीजिए, सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक कीजिए, वही अमल आपके हक में दीन बन जाएगा। जा रहे हैं बाजार, जो दुनिया की सबसे बदतरीन जगह बताया है मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और साथ में एक अमल भी दे दिया, ये अमल करके जाओ। एक छोटी सी दुआ दी है पढ़ने के लिए, चंद अल्फाज अता किए हैं, वो पढ़कर बाजार में दाखिल होना। उस दुआ को क्या पढ़ा और उस दुआ को पढ़ के बाजार में क्या दाखिल हुए, मेरा रब उसकी बरकत से 10 लाख नेकियां बाजार में जाने पे अता करेगा। फिर तो सिगमपुर की मार्केट में रोजाना ही जाया करेंगे। चाहिए, अल्लाह देने वाला है, उसके जो आदाब हैं उनके लिए उनको मलहूज रखना पड़ेगा। नजरें कैसी हो, रास्ते में चलने के आदाब, रास्ते में बैठने के आदाब, इंशाअल्लाह भी इख्तसार के साथ में जिक्र करता हूं। वो कौन सी दुआ है जिसको पढ़ के अगर कोई शख्स बाजार में दाखिल हो तो मेरे मुस्तफा की जानिब से खुशखबरी है, 10 लाख नेकियां मिलेंगी। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت
وَهُوَ حَيُّ لَا يَمُوتُ بِيَدِهِ الْخَيْرِ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. इतना पढ़ लीजिए, ये पढ़ के बाजार में दाखिल हो जाइए, मेरे मुस्तफा की खुशखबरी है जो गलत नहीं हो सकती. 10 लाख नेकियां मिलेंगी अगर बाजार में इस दुआ को पढ़ के दाखिल हुए. हाजी नासिर साहब, आप तो रोजाना मार्केट में जाते होंगे माशाल्लाह, हमारे हाजी हारिफ साहब और भी दीगर हजरात, जाइए मार्केट में, मना किसने किया है, दुकानों पे बैठिए, मगर जाइए तो ये पढ़कर जाइए. शायद 10 लाख की रोजाना की सेल ना हो, कम से कम 10 लाख नेकियां तो कमा के लाएंगे इंशाल्लाह. सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोमिन के जिम्मे मोमिन के 5 हुकूक बताए हैं, इसको आदाब जिंदगी के उनवान से सुन लीजिए. ऐसे ही नहीं केवल तब जिंदगी गुजरे, समाज में रह रहे हैं, माशरे में रह रहे हैं, हमारी इस माशरती जिंदगी में एक मोमिन पर दूसरे मोमिन के 5 हुकूक मेरे मुस्तफा ने बताए हैं, उनकी रियायत करनी होगी. नियत कर लें कि इंशाल्लाह ये हक जरूर अदा करें इंशाल्लाह. अगर आपने उनकी नियत कर ली तो अल्लाह अमल की भी तौफीक दे देगा. जब कभी कोई शख्स आपको सलाम करे, उसका हक है आप पर कि आप उसके सलाम का जवाब दें. किसी ने कहा अस्सलामु अलैकुम, उसका जवाब देना आप पर उसका हक है, नहीं देंगे तो गोया आपने एक मुसलमान भाई के हक को जाये कर दिया, तो सख्ती हो जाएगी शरीयत की तरफ से. एक मोमिन का दूसरे मोमिन पर हक है कि जब वो सलाम करे तो उसका जवाब दे. और जाहिर बात है कि सलाम तो मोहब्बतों के फरोग के लिए, किसी से मोहब्बत तो करते ही होंगे, हर ईमान वाले को ईमान वाले से मोहब्बत होनी चाहिए, आपस में भाई भाई हैं, इन्नमल मोमिनून इख्वा, मजमूई तौर पे. लेकिन अगर किसी से स्पेशल मोहब्बत है, स्पेशल मोहब्बत भी तो हो जाती किसी से, और वो स्पेशल मोहब्बत सिर्फ अल्लाह के वास्ते, वो रिश्ता जो हुआ है मोहब्बत का किसके लिए, अल्लाह के वास्ते, तो इस मोहब्बत को दिल के मियां खानों में छुपा के रखेंगे या जिससे दिल लग गया है उसको बता भी देंगे. शरीयत क्या कहती है, आदाब जिंदगी का तकाजा क्या है. ये दुनिया वाले बड़े जालिम होते हैं, इनको किसी से इश्क हो जाए ये नहीं चूकते अपनी उस मोहब्बत के इजहार में. एक अच्छा खासा प्यारा जुमला है, कोई बुरा नहीं है, लेकिन उसका इस्तेमाल इतना गलत हुआ, इतना गलत हुआ कि कोई भला आदमी उसको जबान पर लाने से भी कतराता है. आई उसके आगे आपको याद होगा मुझसे बेहतर, उसमें कौन सी बुराई है. लेकिन इसके इस्तेमाल करने वाले इतने गलत लोग हैं, इतने गलत लोगों ने इसको इस्तेमाल किया कि भला आदमी इस जुमले को इस्तेमाल करने से कतराता है ना. ये तो दुनिया की मोहब्बत की बुनियाद है. दुनिया वाले किसी के इश्क में मुब्तला हो जाते हैं तो अपनी उस मोहब्बत का इजहार कर देते हैं. मेरे मुस्तफा की तालीम है आदाब जिंदगी में, आपको किसी से मोहब्बत हो जाए सिर्फ अल्लाह के वास्ते तो उस मोहब्बत को दिल के नियाखानों में छुपा कर न रखना. जाओ उसके पास और उससे बता दो इन्नी उहिब्बुका फिल्लाह, मैं आपसे सिर्फ अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं. बताएंगे या छुपा के रखेंगे. शरीयत क्या कहती है, इस्लामी आदाब जिंदगी का इख्तिजा क्या है. करोड़ों दुरूद व सलाम हो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर. आप तशरीफ फरमा हैं, आपकी बारगाह में एक सहाबी बैठे हैं, एक साहब का गुजर हुआ दूर से. उन सहाबी ने इमामुल अंबिया से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, वो साहब जो जा रहे हैं मैं उनसे अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं, मुझे उनसे बड़ी मोहब्बत है और मेरी उनसे मोहब्बत सिर्फ अल्लाह के वास्ते है. जब ये इजहार किया तो मेरे मुस्तफा ने पूछा कि तुमने कभी उनसे अपनी इस मोहब्बत का इजहार भी किया. उन्होंने कहा कि नहीं या रसूल अल्लाह, मैंने उनको कभी नहीं बताया कि मैं उनसे मोहब्बत करता हूं, लेकिन सच्चाई ये है कि मैं उनसे बहुत मोहब्बत करता हूं अल्लाह के वास्ते. देखिए आदाब जिंदगी कहते किसको है. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि जल्दी जाओ, भाग के जाओ और उनको बता के आओ कि मैं तुमसे अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं. वो साहब उठे, बात कर गए, सलाम पेश किया,
और उनकी बारगाह में यह अर्ज किया, इन्नी उहिब्बुका फिल्लाह, मैं आपसे अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं। उन्होंने जवाब में कहा, अहब्बकल्लज़ी अहबबतनी लह, जिस अल्लाह के वास्ते तुमने मुझसे मोहब्बत की है, तुम्हारे लिए मेरी दुआ यह है कि वो अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगे। कितना प्यारा जवाब दिया। हमारा आपका क्या रिश्ता है? मैं आपसे क्या लेकर जाता हूं? आपसे क्या लूट कर ले जाता हूं मैं? हमारा और आपका रिश्ता अल्लाह की मोहब्बत के सिवा कुछ नहीं, और जो कुछ आप देते हैं वो इसी खर्चे में इस्तेमाल हो जाता है। जो कुछ भी आप देते हैं यहां की मसारिश में, मुझे आपसे क्या चाहिए? हां, मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं। इन्नी उहिब्बुकुम फिल्लाह, जितने अहले ईमान यहां मौजूद हैं सबके लिए मेरा ऐलान उस नबी की सुन्नत के तनाजुर में, आदाब जिंदगी की रोशनी में, मैं आप तमाम हजरात से सिर्फ अल्लाह के वास्ते मोहब्बत करता हूं। नबी की तालीम की रोशनी में यही हमारा और आपका सबसे मजबूत और गहरा रिश्ता है। इससे बड़ा मजबूत रिश्ता कोई हो ही नहीं सकता। जज़ाकुमुल्लाह। आपको भी जवाब यही देना चाहिए, दे दिया होगा आपने, जरूरी नहीं कि आवाजें बुलंद हों। हाजी शकील साहब ने बुलंद आवाज से कह दिया, आप सबकी तरफ से तर्जमानी हो गई। तो मोमिन सलाम करे, उसका हक है कि जवाब दिया करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ये सूखी हुई लकड़ी की तरह अकड़े रहेंगे। सलाम करने वाले ने गुलदस्ते सलाम पेश किया है, सलामती के फूल पेश किए हैं, उससे बेहतर अंदाज में जवाब दो। उसने तो कहा था अस्सलाम वालेकुम, कहो वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। उसने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो आप कहिए वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا وَرُدُّوهَا، جب تم کو کوئی سلام کرے تو اس سے بہتر انداز میں جواب دو یا اسی کو لوٹا دو۔ اگر اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو آپ اس کے جواب میں اس کا جملہ واپس کریں، اس کو لوٹائیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوسرا حق یہ کہ بیچارہ کوئی مومن اگر بیمار ہو جائے، उसकी आयादत के लिए जाना, उसकी मिजाज पुरुषी के लिए जाना, ये उसका हक है मोमिन पर। कहीं ऐसा ना हो कि कोई मरीज यूं ही बिलकता रहा, तन्हाइयों में सिसकता रहा और उसकी मिजाज पुरुषी के लिए भी कोई ना गया, उसने अपने मोमिन भाई के हक को जाया किया है। मोमिन का हक है कि बीमार हो जाए आयादत करो। और मेरे मुस्तफा ने खुशखबरी सुना दी है, जब कोई शख्स किसी बीमार की आयादत के लिए, किसी मरीज की मिजाज पुरुषी के लिए चलता है, तो मेरे ईमान वाले भाइयों हमारी ताबीर ये, कहां जा रहे हो? फुला नर्सिंग होम। कहां जा रहे हो? फुला महल्ले में फुला साहब के घर। कहां जा रहे हो? फुला अस्पताल में। ये हमारी और आपकी ताबीरें हैं। मेरे मुस्तफा की ताबीर ये है कि मिजाज पुरुषी के लिए जा रहे हो तो तुम्हारा उठने वाला हर कदम तुमको जन्नत की तरफ ले जा रहा है। यह है मिजाज पुरुषी, यह हक है उसका। इंतकाल हो जाए, जनाजे में शिरकत करो, नमाज में शिरकत करो। इमामुल अंबिया ने खबर दे दी है जिस जनाजे पर 40 मुसलमान, कितने? 40। जिस जनाजे पर 40 मुसलमान जो अल्लाह के साथ शिर्क न करते हो अगर नमाज जनाजा पढ़ दें, अल्लाह उनकी नमाज जनाजा की बरकत से उस मस्जिद की मगफिरत करे। शिरकत किया करो और अल्लाह तुम्हें भी महरूम नहीं करेगा। जिसने जनाजे में शिरकत की उसको एक किरात सवाब, और जिसने जनाजे की नमाज में शिरकत के साथ तदफीन में भी हिस्सा ले लिया उसको 2 किरात सवाब मिलेगा, और एक किरात एक ओहद पहाड़ के बराबर है। मोमिन का हक है, दावत करे तो कबूल करके जाओ, उसके यहां जो भी है माहजर उसको खा के आओ। बाज बेवकूफ अपनी शान में इसको बहुत ज्यादा हिकारत आने समझती, उसके यहां जाऊं खाना खाने के लिए जाऊं, उसकी औकात क्या है? आज गरीबों की हिम्मत न रही कि मालदारों को अपने घर में बुलाएं।
इस धरती पर मेरे मुस्तफा से बड़ा कोई नहीं हो सकता, न जमीन में न आसमान, पूरी कायनात में उनसे बेहतर कोई नहीं हो सकता। इमामुल अव्वलीन को गरीब से गरीब सहाबी अपने घर में बुला रहे हैं और मेरे मुस्तफा के नूरानी कदम उसके घर में पहुंच रहे हैं। अमली तौर पे आपने साबित कर दिया, मोमिन दावत करे उसकी दावत को कबूल करना है, कहीं भी बुला ले। आप लोग तो मारे डर के बुलाते नहीं होंगे कि कहीं मौलाना साहब आ ना जाएं। बुलाते हैं, अपने अपने इलाके के इमामों को अपने घरों में बुला लिया थी। बड़े बाबरकत लोग हैं ये, जिस राह से गुजर जाए वहां रहमतों का नजूल होता है। इमामों को बुला के खाना खिलाया करो और लोगों को बुलाया करो, मोहब्बतें बढ़ती हैं इससे। ये दावत का कबूल करना मोमिन का हक है। अगर किसी ने दावत की वो कहता मैं तो बहुत बड़ा आदमी हूं, आना गुरूर की वजह से उसकी दावत को कबूल नहीं करता, इसने अपने मोमिन भाई के हक को जाया कर दिया। अल्लाह हमें शोर अता फरमाया। पांचवा हक ये है कि अगर मोमिन को छींक आ जाए, छींक जाहिर को भी बिगाड़ देती है और बातिन को भी। कभी छींक आए, आईने के सामने खड़े हुए और फिर देखिए कि इस चेहरे का जोग्राफिया क्या बनता है। छींक के वक्त में, छींक के बाद मेरे नबी की तालीम है आदाब जिंदगी सीखो। छींक आ जाए तो खामोश नहीं रहना, छींक के बाद मेरे मुस्तफा की तालीम है कहो अल्हम्दुलिल्लाह। छींक आ गई, छींक चेहरा इतना बिगड़ गया था, चेहरा का जोग्राफिया इतना खराब हो गया था। अगर अल्लाह उस बिगड़े हुए चेहरे को उसी हालत पर रोक दे तो कौन है दुनिया की ताकत कि उसको पहली हालत पर लौटा दे। ये सिर्फ अल्लाह है। छींक आई, चेहरा इतना खराब हो गया था, मेरे रब ने फिर वैसे ही कर दिया जैसे पहले था। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम की तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। ये है आदाब जिंदगी। ये तो जाहिर में बिगाड़ था, बातिन का बिगाड़। छींक के वक्त इंसान के जिगर पर वो हालत तारी होती है जो मौत के वक्त में तारी होती है। जाहिर में चेहरा बिगड़ा, बातिन में जिगर की वो कैफियत हो जाती है जो मौत के वक्त में होती है। अगले लम्हे में अगर हमारा अल्लाह हमारे जिगर को संभाला ना दे तो यही एक छींक मौत का पैगाम बन जाए। जिंदगी मिल गई दोबारा कहो अल्हम्दुलिल्लाह, छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहो। अमेरिका के डॉक्टर तो सिर्फ इतनी बात सुन के ही ईमान ले आया था। एक मरीज उसके यहां एडमिट था, मरीज को छींक आई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। मोमिन ने अपने मोमिन भाई का हक अदा कर दिया जो तीमारदार था, उसने जबान से कह दिया या रहमुकल्लाह। याद रखेंगे जवाब, जब छींकने वाला कहे छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह तो उसका हक आप सब पर बन गया। जो जो उसने वाजिब है कहो यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम करे। अभी अभी उसने तुम पर रहम किया, जाहिर बिगड़ा उसे सुधार दिया, अभी अभी उसने तुम पर रहम किया, बातिन बिगड़ा उसने अभी सुधार दिया, अल्लाह तुम पर हमेशा इसी तरह रहम करता रहे, ये दुआ देनी है, उसका हक है। उसने कहा यहज़ीकुमुल्लाह। डॉक्टर ने पूछा कि इस मरीज को छींक आई, आपने आपस में क्या बातचीत कर ली, अरबी में पढ़ा उन लोगों ने, ये क्या बातचीत की आपने? बातचीत उन्होंने क्या समझाई, डॉक्टर तो अंदरून का माहिर था, उसे मालूम था कि छींक पर अंदर इतना बिगाड़ पैदा होता है और उस पर इन लोगों ने बनाने वाले पैदा करने वाले की तारीफ की, दुआएं दी एक दूसरे को। जिसने इन दुआओं को तलकीन किया है उनका इल्म कितना होगा, वो वही पुकार उठा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये ईमान वाले के पास है। रास्ते में कौन नहीं चलता, बहुत सारा मजमून बाकी है, सुना दूं? नहीं, ईश्वर पर सुनाऊंगा। 1,90,000 रुपए बाकी हैं। कितने बाकी हैं? बस ज्यादा नहीं बाकी हैं। 2 दिन हैं, 2 दिन आज और कल, फिर उसके बाद ईदगाह के लिए होगा 2 दिन।
अगर आप वादा कर लें कि आज और कल में ये रकम पूरी कर देंगे तो मैं सुना दूंगा, कहिए इंशाल्लाह। इतना बड़ा मजमा है गेट पर, इस गेट पर यहाँ दाई जानी बाई जानी पुश्त की जानी 100, 200, 500, 1000 रुपए पकड़ाएंगे तो आज ही पूरा हो जाएगा इंशाल्लाह। सारे साथी इरादा करें कि बगैर दिए नहीं जाना है, कुछ ना कुछ देकर जाना है इंशाल्लाह। हाजी ने एक साथ तो मैं किधरों से यात्रा रहा था, कहा अच्छा श्रावण चलिए आज कुछ होगा काम सही। रास्ते के हुकूक याद कर लीजिए, बहुत अहम चीज है। रास्ते रास्ते पर लोग बैठ जाते हैं ना, ये हमारे जवान दोस्त और जवान बच्चे और नई नस्ल से वाबस्ता हजरात तवज्जो से सुने, बहुत कीमती चीज है। आदाब जिंदगी पूरा चैप्टर है, पूरी जिंदगी इसमें दाखिल और शामिल है। अगर अगले साल मशवरे में ये बात तय हो गई हाजी नासिर साहब कि 15 दिन आदाब जिंदगी ही बताने हैं, रोजाना जिंदगी का एक चैप्टर लेकर कुरान और हदीस की रोशनी से अगर आपके सामने वो मजामीन खोले जाएं, जिंदगी सुधर जाएगी इंशाल्लाह। रास्ते पे चलते हैं ना, क्या हक है, मेरे नबी ने फरमाया कि निगाह नीची करके चलो, ये रास्ते का हक है, रखेंगे खासतौर पे। ये हुकूक उनके लिए हैं, रास्ते के 6 हुकूक जो खास तौर पे सड़क के किनारे या किसी मकाम पर बैठ जाते हैं, निगाहें नीची रखो, ये रास्ते का हक है। आदाब जिंदगी ये नहीं कि कोई खातून गुजरी तो जब तक वो नजर आती रहे, उसके बदन का कोई हिस्सा दिखता रहे, जब तक गर्दन ही सीधी ना हो, उधर ही ताकते रहो। रास्ते का हक जाये करोगे, अल्लाह हमारा हक जाये करेगा, तुम्हारा हक जाये करेगा। रास्ते का हक पूरा करोगे, अल्लाह आपका हक पूरा करेगा। पहला हक निगाह नीची रहे, देखने वाला आपको देखकर बचा दे। ये इस धरती पर कोई आम इंसान नहीं, ये तो इस रूए जमीन पर मुझे एक फरिश्ता महसूस होता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का गुलाम मालूम हो रहा है। वरना यहां निगाहें किसकी नीचे रह सकती हैं, यहां रहकर इसकी निगाहें नीचे हैं। इसका मतलब यह है ये रहमतुल लिल आलमीन का पक्का और सच्चा गुलाम है, हम अपने किरदार से साबित करेंगे इंशाल्लाह। दूसरा हक यह है, जब आप रास्ते पर हैं ही तो रास्ते का हक यह है कि वहां कोई भी तकलीफ दे चीज अगर पड़ी है उसको हटाओ, ये आपकी शान है, ये आपके ईमान का तकाजा है। वाद नहा इमातुल अजानी तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाओ, ये तुम्हारे ईमान का तकाजा है, ये रास्ते का हक है आपके ऊपर। जब आप वहां पर बैठे हैं तो कोई ना कोई सलाम भी करेगा, सलाम करेगा तो आप उसका जवाब दीजिए, ऐसा ना हो कि अपनी बातों में ऐसे मस्त, अपनी सरगोशियों में ऐसे मस्त, गुजरने वाला गुजरा ईमान वाला उसने सलाम किया, सलाम का जवाब भी ना दिया, रास्ते का हक जाये किया, ईमान वाले का हक जाये किया। अगर रास्ते में किनारे कहीं बैठे हैं कोई सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब दे दिया करो, एक रास्ते का बड़ा अहम हक। चौथा ये है, रास्ते पर होना जरा नेकियों की तलकीन कर दो, जो गुजरे हैं भलाई की तलकीन कर दो, अच्छे काम करने की तलकीन कर दो, समझा दो, और बुरे कामों से रोकने की कोशिश करो। रास्ते के किनारे बैठना जन्नत में जाने का सबब बन जाएगा। गुजरने वालों को नेक काम करने की आप तलकीन कर रहे हैं, बुराइयों से बचने की ताकीद कर रहे हैं, यही राह का किनारा जन्नत में जाने का जरिया और सबब बनेगा इंशाल्लाह। रास्ते में बैठे हुए कोई साहब आए कि मुझे जाना है मौजपुर, और हैं उधर लाल बत्ती पे शादरा रोड पे, इधर से जाएं, बोले हमारे पास टाइम नहीं, मियां डिस्टर्ब मत किया करो, ये हमसे मत पूछो रास्ता। अच्छा रास्ते पे हो क्यों? अगर रास्ते पर हैं किनारे कहीं राह के किनारे और कोई भूला भटका शख्स आया, उसने आपसे रास्ता मालूम किया, अगर आपके इल्म में वो रास्ता है तो उस राह का हक ये है कि इस मुसाफिर को रास्ता बताओ, इसको गाइड करो, यही गाइड करना जन्नत में ले जाने का सबब बन जाएगा इंशाअल्लाह। रास्ते में बैठे हुए हैं कोई मुसीबत ज्यादा आ गया, परेशान हाल हो आ गया, तो क्या ऐसे बैठे रहेंगे? रास्ते का ये छठा हक है,
उस मुसीबत ज़दा इंसान की मदद कर दो, यही राह के किनारे बैठना नजात का जरिया बन जाएगा। वरना वरना क्या होगा, शैतान को जब अल्लाह ने जन्नत से दुनिया की जानिब भेजा था तो उसने अल्लाह से 9 चीजें मांगी थी, एक घर मांगा था और एक बैठक मांगी थी। घर मांगा तो अल्लाह ने उसको बैतुल खला दिया, बाथरूम टॉयलेट, ये है तेरा घर। जाने से पहले दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। जो शैतान के घर में जा रहे हैं उसके असरात से पूरी हिफाजत रहे, वो शैतान का घर है, मेरे नबी ने वजाहत की है। और जब उसने बैठक मांगी थी, कोई चौपाल मुझे मिलनी चाहिए, एक बैठक मुझको मिलनी चाहिए, तो अल्लाह ने उसको यही तिराहे और चौराहे और रास्ते के किनारे दिए थे कि ये है तेरी बैठक। मेरे मुस्तफा ने शैतान की मुकाबला आराई के लिए, शैतान की बैठक में उस पर हमला करने के लिए रास्ते के 6 हुकूक अपनी उम्मत को बता दिए। जो शख्स रास्ते के इन 6 हुकूक को अदा करेगा, अल्लाह शैतान की उस बैठक से शैतान को भगा देगा और उस बैठक को ईमान वालों के लिए नजात का जरिया बना देगा। अल्लाह मुझे भी और आपको भी कहने सुनने से कहीं ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। तो सबसे पहले तो मैं हाजी रईस साहब का नाम लिखता हूँ, बताएं हाजी साहब।